जी सर, बहुत सारे तरह तरह के खांसी के शरबत अवेलेबल हैं मार्केट में, और बहुत सारे डॉक्टर हमारे कोलीग्स भी लिखते हैं। तो अस्थमा में या दमे के मरीजों को खांसी के शरबत देना कैसा है? जो सिरप का इस्तेमाल है वो बेसिकली गाइडलाइन के लिहाज से रिकमेंडेशन नहीं है, क्योंकि सिरप जो है वो मोस्टली आपकी कफ को ज़्यादा करते हैं। तो इसलिए पेशेंट की सिम्टम बल्कि रिलीव होने की बजाय पेशेंट की सिम्टम ज़्यादा होती हैं। और कफ सिरप जो है वो उनका मेन पर्पज ये होता है कि अंदर जो बलगम इकट्ठी हुई है उसको बाहर निकाला जाए। प्लेसिबो इफेक्ट तो हो सकता है, लेकिन साइंटिफिकली इसका फायदा नहीं है, रिकमेंडेशन नहीं है। बिल्कुल ठीक है।